वेलकम टू द सिंगर स्टेज। मेरा नाम पूर्णिमा है। पेशे से मैं एक टीचर हूँ और राइटर भी। मुझे लिखने का शौक़ है, अपनी कविताएं मैं लिखती हूँ। स्कूल मैगज़ीन्स के लिए मैंने लिखी हैं, अपने स्कूल मैगज़ीन के लिए, फेयरवेल के लिए टीचर्स के। न्यूज़पेपर में मेरी जो कविताएं हैं वो प्रकाशित हुई हैं। यूट्यूब पे पूर्णिमा रेल नाम से मेरा चैनल है। प्लीज़ डू लाइक, सब्सक्राइब एंड दिस प्लेटफॉर्म ऑल्सो ऑफ कोर्स। बहुत सारे अपकमिंग स्टार्स हैं जिनको एक सही दिशा प्रदान करेगा आने वाले समय में, और बहुत ईश्वर पर बहुत बुलंदियों को छुए और हम जैसे लोगों को भी अच्छी ऊंचाइयों पर लेके जाए। तो लॉट्स ऑफ ब्लेसिंग टू दिस चैनल। मैं एक छोटी सी बात शेयर करना चाहती हूँ इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए कि ये स्पेशली उन इंसानों के लिए जो अपनी ज़िंदगी में किसी एक सिचुएशन, किसी एक परेशानी, किसी एक दर्द, किसी एक तकलीफ को लेकर अपने अंदर ऐसे जकड़ के बैठ गए कि बस इसके आगे ज़िंदगी ख़त्म है, मतलब कुछ नहीं है इसके आगे। ये उन लोगों के लिए स्पेशली, और शिक्षा तो सभी के लिए है। एक बार एक महान व्यक्ति, कोई महान गुरु, संत, महात्मा प्रवचन दे रहे थे एक स्टेज के ऊपर। तो प्रवचन देते देते उन्होंने एक बीच में एक जोक सुनाया। जोक सुन के ऑडियंस में जितने भी लोग थे 300-400 खूब हंसे हंसे लोटपोट हो गए। कोई ज़मीन पे गिर गया, कोई पेट पकड़ के हंस रहा, खूब हंस रहे लोग। उसके बाद दोबारा उन्होंने अपना प्रवचन जारी किया। 2-3 मिनट के बाद उन्होंने सेम वही जोक दोबारा से रिपीट किया। पहले से थोड़े कम लोग हंसे लेकिन लोग खूब हंसे। फिर उन्होंने 4-5 मिनट का अपना प्रवचन दिया और वही जोक उन्होंने तीसरी बार सुनाया। पहले जितने लोग हंसे थे उसके बिल्कुल आधे लोग रह गए हंसने के लिए। थोड़ी देर के प्रवचन के बाद उन्होंने फिर वो जोक सुना दिया। अब और कम लोग हो गए। 5वीं बार जब उन्होंने जोक सुनाया तो उन्होंने देखा कि कोई नहीं हंस रहा है, लोग ऐसे ही बैठे हुए हैं। तो उन्होंने बड़ी अच्छी बात बोली कि जब किसी खुश होने वाली बात पर हम लगातार हंस नहीं सकते तो एक ज़िंदगी में एक दुख, एक तकलीफ को देकर हम सारी ज़िंदगी रो कैसे लेते हैं। कारण तो खुश होने का भी एक ही था। बार बार वो जोक सुना रहे थे, हम ज़्यादा देर तक हंस नहीं पाए और एक ही ज़िंदगी में हम तकलीफ लेके बैठ जाते हैं, लेकिन हम सारी ज़िंदगी अपने से चिपकाए रखते हैं, सारी ज़िंदगी हम रोते रहते हैं। मॉरल ऑफ द स्टोरी इज़, ये ज़िंदगी है, ये जीवन है, पल हैं, आएंगे जाएंगे, खुशियाँ आएंगी जाएंगी, दुख तकलीफ आएंगे जाएंगे। किसी भी चीज़ को इतना ना जकड़ के बैठो कि आप अपनी ज़िंदगी जीना भूल जाओ। ज़िंदगी ईश्वर की दी हुई सबसे बड़ी नेमत है, जिसकी कद्र करो, खुल के जियो, खुश रहो, स्वस्थ रहो। मेरी कविता उन लोगों के लिए तो थोड़े से ओवर स्मार्ट बनते हैं। उनको लगता है कि अपनी बातें आधी सच बोल दो, आधी झूठ बोल दो तो सब सॉर्टेड हो जाता है। वो आधा अधूरा सच बताकर अपना पूरा झूठ छुपा लेता है। पता है पूरा झूठ बोलूँगा तो पकड़ा जाऊँगा तो कलेश मचेंगे, सवाल जवाब होंगे, बात बढ़ेगी। तो बेटर है कि आधी बात सच बोल दो और अपने आप को सेफ जोन में रख लो। कहने को एक बात होगी कि हाँ देख, मैंने सच तो बताया था ना, ठीक है पूरा नहीं बताया पर बताया तो था। तो वो आधा अधूरा सच बताकर पूरा झूठ छुपा लेता है। जानता है वो कमज़ोरी मेरी और इस बात का फ़ायदा हर बार उठा लेता है। बातों का है वो जादूगर, बातों का है वो जादूगर, अपनी बातों में उलझा लेता है और उन्हीं बातों में अपनी हर बार मुझे मना लेता है। गिनाकर मेरी एक छोटी सी गलती, गिनाकर मेरी एक छोटी सी गलती, वो अपना बड़ा गुनाह छुपा लेता है। नहीं तोड़ेगा यकीन वो मेरा, इस बात पर यकीन दिला देता है। झूठ बोलना आदत है उसकी, पर मजबूरी अपनी बता देता है। क्या अहमियत है मेरी औरों के आगे, हर बार ये मुझे जता देता है। रिश्ते में नहीं रिश्ते जैसा कुछ भी, अब रिश्ता उसका गार प्यार आ गया है कि उसमें पहले जैसा कुछ भी नहीं है। तो रिश्ते में नहीं रिश्ते जैसा कुछ भी, फिर भी उसे अहम बना देता है। साथ है मेरा उसके लिए सबसे ज़रूरी, हर बार इस बात पे वो बहम दिला देता है। मेरा यूं तमाशा बनाकर दिल अपना बहला लेता है। पहले देता है वो ज़ख्म, फिर मरहम लगा उसे सहला देता है। दिलों से खेलने में है वो माहिर, अपना हुनर वो दिखा देता है। इस बार कैसे है सहना, अपनी हरकतों से वो सिखा देता है। क्यों कर लेती हूँ उस पर यकीन, जब वाकिफ़ हूँ उसकी आदतों से।
क्यों कर लेती हूँ उस पर यकीन, जब वाकिफ़ हूँ उसकी आदतों से, नहीं बाज आएगा वो अपनी हरकतों से। अगला ज़ख्म कब मिल जाए, इस बात से दिल घबराता है, यही ख्याल जीने नहीं देता, हर पल मुझे ये सताता है। ये कैसा अपना रिश्ता है, ये कैसा अपना नाता है, खुशी देने से कहीं ज़्यादा तू आँखों में आंसू दे जाता है। कहाँ है वो प्यार मोहब्बत, अब क्यों नहीं तू मुझे दिखाता है, क्यों तुझ में नहीं दिखती वो ललक, कैसे तू मुझसे दूर रह पाता है। कुछ तो होगी कमी मुझ में, आखिरकार खुद को कह देती हूँ, प्यार करती हूँ तुझसे इसीलिए तेरे दिए दर्द को सह लेती हूँ। कभी तो तुझे एहसास होगा, कभी तो तू भी समझेगा, कभी तो तुझे भी एहसास होगा, कभी तो तू भी समझेगा, जिस दिन नहीं रही दुनिया में, यकीन मान उस दिन तेरा दिल सबसे ज़्यादा मेरे लिए तड़पेगा। जब नया नया प्यार होता है ना तो सब कुछ सुनहरा सुनहरा लगता है, सुंदर सुंदर प्यारा प्यारा। फिर एक टाइम आता है जब वो जो सुनहरापन होता है वो एक अंधकार में डूब जाता है। ज़िंदगी की सच्चाई से जब इंसान रूबरू होता है तो उसे लगता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, सामने वाला किस कदर बदल जाता है, आपको समझ में ही नहीं आता उसके इस बदले बर्ताव का कारण क्यों बदला, क्या हुआ। तो जब सामने वाला कुछ इस तरीके से बदल जाए तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको अपने आप को बदल देना चाहिए, क्योंकि उसका बदला हुआ रूप आपको बहुत कुछ सिखा देता है। तो कहना है कि तेरा यूँ बदलना भी मुझ पर एक एहसान है। बहुत सारी चीज़ें अगर तू नहीं बदलता, तू वैसा सा रहता तो मैं कभी जान नहीं पाती, मैं कभी समझ ही नहीं पाती, मैं कभी देख ही नहीं पाती। तो तेरा यूँ बदलना भी मुझ पर एक एहसान है, जो ना तो मुझसे यूँ मुँह फेरता तो कहाँ मैं खुद को देख पाती, क्योंकि मेरी निगाहें तो सच तेरे को देखती थी, मुझे कुछ देखना आता ही नहीं था। जो ना तो मुझसे यूँ मुँह फेरता तो कहाँ मैं खुद को देख पाती, जो ना तो यूँ रंग बदलता तो कैसे तेरी फितरत को मैं जान पाती। आज सब खोकर भी मेरी वही पहचान है, आज सब कुछ खोकर भी मेरी फिर वही पहचान है, तेरा यूँ बदलना यकीन मान मुझ पर एक एहसान है। जो रहती वही पहले सी बातें तो खामोशी की ज़ुबान कभी समझ नहीं पाती, जो होती वो पहली सी मोहब्बत तो इस दर्द और इस तन्हाई में मैं कभी न जाती। आज मुझ में मैं नहीं, ना वो पहली सी मुस्कान है, तेरा यूँ बदलना मुझ पर एक एहसान है। जो देता तू वही वक्त मुझे, जो देता तू वही वक्त मुझे, तो कैसे इस वक्त की बेरहमी को मैं जान पाती। जो पूरे करता तू अपने हर वादे, तो इसके टूटने के अंजाम को मैं कैसे सह पाती। चाहत कब आदत बनी और आदत कब ज़िद बनी, ये सोच कर आज मेरा दिल हैरान है, तेरा यूँ बदलना मुझ पर एक एहसान है। जो ना बोलता तू कभी झूठ, तो सच की कीमत ना कभी जान पाती। जो ना करता तू बेवफाई, तो वफा की अहमियत कभी ना समझ पाती। मेरा होकर भी ना बन सका तू मेरा, ना जाने कितनों का बनने का तेरा अरमान है, तेरा यूँ बदलना मुझ पर एक एहसान है। एक लड़की या एक औरत को ना खुश होने के लिए कोई बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें नहीं चाहिए, सोने के महल नहीं चाहिए, तख्तो ताज नहीं चाहिए, महंगी ज्वेलरी नहीं चाहिए, एक्सपेंसिव कपड़े नहीं चाहिए। छोटी छोटी चीज़ों में एक लड़की खुश हो जाती है। तो खुश हो किस कैसे हो सकती है वो बताती हूँ कि दिन भर की मसरूफियत में, मुझे पता है कि तुम पूरा दिन बिजी रहते हो, मशरूफ़ रहते हो, तो दिन भर की मशरूफियत में कुछ पल मेरे नाम हो तो खुश हूँ मैं। गैरों से की जाने वाली बातों में थोड़ा सा जिक्र मेरा हो तो खुश हूँ मैं। तेरे ठहाकों की आवाज़ों में थोड़ी सी मुस्कान मेरी भी हो तो खुश हूँ मैं। ईमेल व्हाट्सएप मैसेज करते हुए एक नज़र तू मुझ पर ये डाल दे तो बस खुश हूँ मैं। बहुत बड़ी बड़ी ख्वाहिशें नहीं हैं मेरी, बस तेरी एक ख्वाहिश हो मेरे नाम तो खुश हूँ मैं। वक्त ने कई और रिश्तों ने बांट दिया है तुझे, दूर कर दिया है मेरे अक्स से, मैं आज भी तेरी ही हूँ, तेरे लिए ही हूँ, ये ख्याल बरकरार रहे तो खुश हूँ मैं। तू अक्सर बन जाता है गैर, करता है बेमानी बातें, मेरी बातों में रहता है एक तू, तेरी बातों में रहूँ मैं बस शामिल तो खुश हूँ मैं। ये कविता है ना किसी पर्टिकुलर रिश्ते के लिए, ना पर्टिकुलर किसी ख्याल के लिए, एक आज़ाद ख्याल है, एक आज़ाद सोच है,
एक आज़ाद एहसास है, एक आज़ाद रिश्ता है, क्योंकि बन के रहना किसी को नहीं पसंद, ना रिश्ते को, ना प्यार को, ना जज्बात को, ना एहसास को, किसी को भी नहीं। तो ना बांध उसे स्वच्छंद है जो, बहने दे उसे उड़ जाने दे। ना बांध उसे स्वच्छंद है जो, बहने दे उसे उड़ जाने दे। ना तेरा है ना मेरा है, एक पल है ये, इसे बीत जाने दे। जो थम जाए वो रात नहीं, जो कही जाए वो बात नहीं, एक एहसास का लम्हा है, खुद को इसमें डूब जाने दे। बीता कल न तेरे बस में, आने वाला न मेरे बस में, जो है अब है आज यही है, न आजमाइशों में इसे खो जाने दे। न चाहत रख न गुजारिश कर, खामोशी से जो मिले उसे आने दे। जो तेरा है आ जाएगा, जो जाता है उसे जाने दे। मन चंचल है ना टोक उसे, किसी बात पे यूं ही अड़ जाने दे। क्या पाया है क्या खोया है, इससे अलग भी कोई ख्याल आने दे। हर डर से खुद को आज़ाद कर, बेखौफ जिंदगी का आगाज कर। नामुमकिन को मुमकिन कर दे, अधूरे सपने अब पूरे हो जाने दे। बहुत कुछ था इस रिश्ते में, बहुत कुछ पाया था, बहुत सारी चीज़ें जो नहीं मिलती, खो गई, दूर हो गई, छिप गई, कोई ले गया, कोई चुरा गया, कुछ नहीं पता। कह रहा है कि कहने सुनने को कभी ना जाने कितनी बातें थी, कहने सुनने को कभी ना जाने कितनी बातें थी, पर अब करने को कोई बात नहीं मिलती। कभी सुकून की नींद सोया करती थी मैं भी, पर आज अभी सुकून से सुला दे, ऐसी कोई रात नहीं मिलती। कभी मिलकर खिलखिलाते थे, खेलते थे, सताते थे। कभी मिलकर खिलखिलाते थे, खेलते थे, छेड़ते थे, सताते थे। अब मिले भी तो पहले जैसी मुलाकात नहीं मिलती। जहाँ मिलते थे हम वहीं स्वर्ग बन जाता था, अब कहीं वो पहली सी कायनात नहीं मिलती। शख्स वही है, लिबास वही है, भले ही आज भी उसका। शख्स भी वही है, लिबास भी वही है, शख्स आज भी उसका, पर उसमें वो पहले जैसे कोई बात नहीं मिलती। कहने को सुनने को ना जाने हैं कितनी बातें, और अब उससे करने को पहले जैसी कोई बात ही नहीं मिलती। जब रिश्ता नया नया होता है ना, तो खूब बातें होती हैं, घंटों बातें होती हैं, मतलब बातें खत्म होने का नाम ही नहीं लेती हैं। आपको मौका मिलना चाहिए, बस बातें बातें बातें, क्योंकि उसको साथ अच्छा लगता है, एक दूसरे से मिलना अच्छा लगता है। फिर एक टाइम आता है कि जब थोड़ा फेड जोन आ जाता है रिश्ते में, तो ये फेड जोन के लिए है कि अब बातें कम होती हैं, अब बातें कम होती हैं, तन्हा उसी की याद में बीते ऐसी रातें कम होती हैं, कि अब बातें कम होती हैं। उसके लिए लड़ जाऊं दुनिया से, उसके लिए लड़ जाऊं दुनिया से, इस इश्क के लिए अब बगावतें कम होती हैं। ना समझ हूँ ये मान लिया है मैंने, इसलिए किसी से अदावतें कम होती हैं, कि अब बातें कम होती हैं। अल्हड़पन की उम्र बीत गई, अब शरारतें कम होती हैं। ना समझ हुई मान लिया है मैंने, इसलिए अदावतें कम होती हैं, कि अब बातें कम होती हैं। अब वो तड़प नहीं रही मुझ में, ना तुझ में वो सुकून रहा। अब न वो तड़प रही मुझ में, ना वो तुझ में सुकून रहा। एक शहर में होते हुए भी अब मुलाकातें कम होती हैं, कि अब बातें कम होती हैं, और अब तो बहुत कम होती हैं। उसे लगता है कि मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, पर यकीन मानो उसकी छोटी से छोटी हरकत से मुझे बहुत फ़र्क पड़ता है। उसे लगता है कि मैं नोटिस नहीं करती, उसे ये नहीं पता कि उसको नोटिस करने के अलावा मेरे पास कोई काम ही नहीं है। कि तू ना कर मुझसे सारा दिन बात तो कोई बात नहीं, तू ना कर मुझसे सारा दिन बात तो कोई बात नहीं, तू गैरों से करे बात तो हाँ मुझे फ़र्क पड़ता है। तू 1000 बार ऑनलाइन आकर भी मुझे एक व्हाट्सएप ना कर, तू 1000 बार ऑनलाइन आकर भी मुझे एक बार भी व्हाट्सएप ना कर, कोई बात नहीं, पर तू अगर करे औरों से चैटिंग तो हाँ मुझे फ़र्क पड़ता है। तू ना मिल मुझसे महीनों, कोई बात नहीं। पहले होता था कि कुछ दिन नहीं मिले, कुछ हफ्ते नहीं मिले, अब महीनों भी नहीं मिलते। तो तू ना मिल मुझसे महीनों, कोई बात नहीं, पर तू किसी और से हर रोज़ मिले तो हाँ मुझे फ़र्क पड़ता है। तू ना देख नज़र उठा के मुझे एक बार भी तो कोई बात नहीं, पर तेरी निगाहें मेरे अलावा किसी और को तलाशें तो हाँ मुझे फ़र्क पड़ता है। तू मुझसे प्यार भी ना कर तो कोई बात नहीं, तू मुझसे प्यार भी ना कर तो कोई बात नहीं, पर तेरी बातों में हो मोहब्बत किसी और के लिए तो हाँ मुझे फ़र्क पड़ता है। तू कहीं भी जाए
किसी भी मोड़ पर, मुझे कोई परवाह नहीं, फिक्र नहीं। तू कहीं भी जाए बिना किसी वजह तो चल, कोई बात नहीं, पर तू जाए हर बार सिर्फ उसकी गली से होकर, तो हाँ मुझे फ़र्क पड़ता है। यकीन मान, तेरी हर एक बात से मुझे फ़र्क पड़ता है। हाय ट्विंक्स, वेलकम टू द सिंगल स्टेज। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर जितने भी आजकल के नए युवा लोग हैं जो कि अपनी ज़िंदगी के, चाहे वो पोएट्री है, चाहे वो ज़िंदगी का अपना एक्सपीरियंस है, अच्छा बुरा अनुभव है, स्टैंड अप कॉमेडी है, कोई स्टोरी है, किसी भी तरीके के आपके भाव विचार जो आप दुनिया के साथ बांटना चाहते हो, तो दिस इज़ द राइट प्लेटफॉर्म, दिस इज़ द राइट प्लेस टू एक्सप्रेस योर फीलिंग्स, टू एक्सप्रेस योर इमोशंस, योर थॉट्स, योर एक्सपीरियंस, योर लाइफ, journey of your life, everything. So all the very best, the single stage, and we pray कि बहुत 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 ऊंचाइयों को छुए, बहुत बहुत ऊंचाइयाँ प्राप्त करे, और इसके द्वारा जितने भी युवा पीढ़ी के लेखक हैं, कलाकार हैं, उनको भी आगे बढ़ने का मौका मिले और अपनी लाइफ की अच्छी चीज़ें शेयर करने का मौका मिले. So one line for the single stage, live long. Thank you.